Good morning dear students. Yes, today we learn sound of O. Yes, previous class में हम लोगों ने sound of O के मीनिंग्स किए थे. आज हम लोग करेंगे sound of O के सेंटेंस. आपको राइट डाउन करना है विथ नीट एंड क्लीन राइटिंग. यस, स्टार्ट नाउ. B-O-B बॉब. बॉब एक बॉय का नाम है. यस, B-O-B बॉब. H-A-S हैज. H-A-S हैज. A-T-O-P टॉप. यस, B-O-B बॉब. H-A-S हैज. A-T-O-P टॉप. टॉप एक खिलौना था जो लट्टू रस्सी से खेलते हैं ना, रस्सी से खींच के उसको घूमता है, उसको टॉप कहते हैं. यस, बॉब हैज ए टॉप. बॉब के पास एक टॉप है, शीर्ष है. उसको क्या बोलते हैं हिंदी में? शीर्ष. यस, बॉब हैज ए टॉप. बॉब के पास एक शीर्ष है. नेक्स्ट, B-O-B बॉब. H-A-S हैज. A-D-O-G डॉग. यस, डॉग मीन्स पता सबको? यस, कुत्ता. B-O-B बॉब. H-A-S हैज. A-D-O-G डॉग. बॉब के पास एक कुत्ता भी है. यस, नेक्स्ट लाइन लिखो. T-H-E the. D-O-G dog. T-O-O-K took. T-H-E the. T-O-P top. Yes, T-H-E the. D-O-G dog. T-O-O-K took. Took means उठाना. T-H-E the. T-O-P top. Yes, the dog took the top. Yes, डॉग ने क्या किया? कुत्ते ने टॉप यानी शीर्ष को ऊपर उठा लिया. यस, टॉप यानी उठाना. यस, नेक्स्ट, ही P-U-T put. The T-O-P top in the T-O-T pot. Yes, he H-E P-U-T put. T-H-E the. T-O-P top. I-N-E T-H-E the P-O-T pot. He put the top in the pot. Yes, कुत्ते ने पॉट को उठाया और उसको टॉप को उठाया और किसके ऊपर रख दिया? पॉट यानी घड़े या कुछ किसी पॉट के अंदर ऊपर रख दिया. यस, बॉब हैज ए टॉप. आपको रीड आउट करना है विथ मी. B-O-B बॉब. बॉब हैज ए टॉप. बॉब के पास एक शीर्ष है. बॉब हैज ए डॉग. बॉब के पास एक कुत्ता है. द डॉग टुक द टॉप. डॉग उस शीर्ष को यानी टॉप को उठा लेता है मुंह में. ही पुट द टॉप इन द पॉट. वह उस टॉप को उठा के किसके ऊपर रख देता है? पॉट के ऊपर रख देता है. यस, राइट डाउन करो. नीट एंड क्लीन राइटिंग में होना चाहिए. यस, अब नेक्स्ट लिखेंगे. T-H-I-S. This is I-S is. T-O-M Tom. Yes, T-H-I-S. This means यह है. I-S is. T-O-M Tom. Tom किसी बच्चे का
नाम है, ये बॉय का नाम है। दिस इज टॉम, यह टॉम है। नेक्स्ट लाइन TOM टॉम, IS is a boy। TOM टॉम, EIS is a BOY boy। टॉम एक लड़का है। टॉम इज ए बॉय, टॉम एक लड़का है। नेक्स्ट HEAS has a TOY toy। HEAS has a TOY toy। He has a toy। उसके पास एक क्या है, वह अपने पास एक क्या रखता है, खिलौना। टॉय मीन्स खिलौना होता है। यस। नेक्स्ट TOY toy, GIVES gives, HIM him, JOY joy। Yes। THE the, TOY toy, HIVES gives, HI him, JOY joy। Yes, the toy gives him joy। वह उसको खुशी देता है। कौन? खिलौना। टॉय मीन्स खिलौना। यस। दिस इज ए टॉम। सॉरी, आपको रीड आउट करना है मेरे साथ। यस। दिस इज टॉम, यह टॉम है। टॉम इज ए बॉय, टॉम एक लड़का है। ही हैज़ ए टॉय, वह अपने पास खिलौना रखता है। उसके पास एक खिलौना है, वो भी हो सकता है। द टॉय गिव्स हिम जॉय, वह उसको खुशी देता है, यानी टॉय उस खिलौना उसको खुशी देता है। यस। राइट डाउन किया, वेरी गुड। ये आपको मैंने CW में करवाया, SW में आपको वापस यही रिपीट करना है, नीट एंड क्लीन राइटिंग में। ओके, थैंक यू।